दोस्तों ये शेवलेट कैप्टिवा है कार, और इसमें ये प्रॉब्लम आ रही है कि ये स्टार्ट नहीं हो रही है। और ये इसमें एक वार्निंग लाइट आ रही है टेम्परेचर की। एक और ये कूलेंट ख़त्म होने की वजह से गाड़ी गर्म हो गई, फिर उसके बाद से ये प्रॉब्लम क्रिएट हो गई। क्या आप मुझे बताओगे क्या करना चाहिए इस गाड़ी का और कैसे सही हो? क्योंकि अभी फ्यूल भी नहीं पहुंच रहा है इंजेक्टर तक, फ्यूल प्रेशर बिल्कुल लो है और समझ नहीं आ रहा है कहाँ दिक्कत है। जबकि मोटर ऑन है और थर्मोस्टेट भी चेक किया हुआ है इसका, और टेम्परेचर सेंसर भी चेक किया है, उसमें भी रीडिंग आ रही है। बट अभी विदाउट थर्मोस्टेट और विदाउट कूलिंग टेम्परेचर सेंसर के बाद भी ये टेम्परेचर लाइट नहीं आ रही है। और यहाँ से शहर मेट्रो सिटी बहुत दूर है। दिल्ली जाएंगे तो 300 किलोमीटर है और आगरा जाएंगे तो 150 किलोमीटर है। कृपया करके कोई हेल्प करे जिससे गाड़ी स्टार्ट हो जाए और इसे में मैकेनिक को दिखा सकें।